बटुक भैरव भगवान शिव का बाल रूप है, जिन्हें रक्षक और संहारक दोनों रूपों में पूजा जाता है। शास्त्रों के अनुसार जब शक्तिशाली राक्षस देवियों को परेशान कर रहे थे, तब भगवान शिव ने अपने अंगों से एक दिव्य बालक उत्पन्न किया, जिसने आगे चलकर उग्र रूप धारण कर उन राक्षसों का वध किया। यही बालक बटुक भैरव कहलाया। इन्हें मुख्यतः भूत प्रेत बाधा, तांत्रिक प्रभाव, नजर दोष और अकाल मृत्यु से रक्षा के लिए पूजा जाता है। इनका वाहन कुत्ता है और इनकी पूजा अष्टमी, मंगलवार और शनिवार को विशेष रूप से की जाती है। इनका मंत्र है ओम बटुकाय नमः। बटुक भैरव कोई साधारण बालक नहीं, बल्कि स्वयं शिव का तेजस्वी और रक्षक रूप है, जो अपने भक्तों की रक्षा के लिए हर समय जागृत रहते हैं।